वाह घर चलो हैं। यहाँ तो कुछ भी नहीं है। ये टेबल तो गलत लगा है, चलो इसे कुर्सी लगा देते हैं। लग गई कुर्सी। वाह अब घर सुंदर लग रहा है, लेकिन यहाँ पर तो गाड़ी भी होना चाहिए। गाड़ी गाड़ी कहाँ है? ये रही गाड़ी, चलो इसे लेकर चलते हैं और इसे घर के पास लगा देते हैं। अब मालिक उतरेगा और घर में चला जाएगा। ट्रैक्टर भी है हमारे पास, और ट्रैक्टर को कहाँ ले जाए? चलो ट्रैक्टर को भी घर के पास लगा देते हैं। ओह ये तो दो चीज़ें हो गई, अभी भी जगह खाली है। अब हमारे पास क्या है? जेसीबी। नहीं, जेसीबी अभी नहीं ले जाएंगे। हाँ हम रिक्शा से जाएंगे। ओह रिक्शे वाले का तो सर ही नहीं है, बिना सर के कैसे जाएंगे? इसका सर कहाँ है? ओह सर तो इधर पड़ा है। चलो इसे लेकर चलते हैं। ओह गुड़िया भी है हमारे पास। ये तो हंस रही है। चलो इसे यहाँ पे लगा देते हैं। ओ कुर्सी गिर गया आप। ओ भालू तो चलता है। भालू को इधर रख दो। ये क्या है? ये है क्या? स्कॉर्पियंस, इसका तो सूंड है। चलो इसे लेकर चलते हैं, छोटा सा है। या इसे इधर लगा दिया। ओ रेता, इसमें क्या है ये? ओ वाह सिटी वास, इसमें कौन कौन है? ओ शाहरुख खान और कुछ बच्चों के साथ ही बैठे हैं। इसे चला कौन रहा है? वरुण धवन सर चला रहे हैं। ओ इसे साइड में रख दो। ओ ये तो गिर गई, चलो इसे पलट लेते। ओ इसे हमने साइड में लगा दिया। अब क्या है यहाँ? ओ गाड़ी, इसे कौन दबा के भाई चला गया? ये तो गुस्सा आ गई है, स्पोर्ट की गाड़ी। चलो इसे यहाँ रख देते हैं। ओ इसमें तो कुछ है। ओ प्लेन छोटा सा। ओ इतना बड़ा प्लेन। ओ इधर भी कुछ है। ये क्या है? ओ हाथी को किसने दबा दिया? ओ नो, ये तो चलने वाला है, पहिए वाला हाथी। चलो चले चलते हैं। ओ यहाँ पर लगा देते हैं। अब हमारे पास बहुत सारी गाड़ियाँ हो गई हैं। ओह यहाँ भी कुछ दबा हुआ। ये क्या है? एरोप्लेन। चिड़िया भी, कोयल। ये क्या है? ट्रक, जाएं ट्रक। चलो इसे यहाँ पर लगा देते हैं। जेसीबी को यहाँ पर लगा देते हैं। अब हमारे पास एक घर में बहुत सारी कार हो गई हैं।